हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। और आज की सुबह सुबह माइक्रोवेव की क्लास लगी थी। मैम ने एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा। बोले कि सबका तबीयत ख़राब है, सो तबीयत है, तो बस प्रोटोकॉल लिखना था, एमसीक्यू करना था। फिर मैम ने छोड़ दिया। और अभी साइड इफ़ेक्ट्स ऑफ ड्रग्स का क्लास है, और वो टीचर अभी तक आई भी नहीं है और लिंक भी नहीं क्रिएट किया है। देखते कब तक आ। अभी हो रही है 10:30 टाइमिंग, और 11:30 सॉरी 11:30, और मैं फटक से जाकर नहा के आ गया हूँ। और अभी नहाने के बाद 2 क्लास तो हो चुका है। सुबह का माइक्रोवेव क्लास हो चुका है, और साइड इफ़ेक्ट ऑफ ड्रग्स 2 क्लास हो चुका है। और 2 क्लास है, वो है इंटरनल मेडिसिन की, जो कि मुझे लगता है कि एक क्लास में ख़त्म हो जाएगा। और फिर मेरे को जाना है पॉलीक्लिनिक एक बार डॉक्टर के पास। मेरा 3 क्लास सुबह से ख़त्म हो चुका है, इंटरनल मेडिसिन की भी क्लास ख़त्म हो चुका है। और अभी मैं जा रहा हूँ डॉक्टर के पास, जो कि पॉलीक्लिनिक। वहाँ पे जाके दिखाता हूँ अपना। कुछ निकलता है तो निकलने का, नहीं तो मेडिसिन लिख के देगा, वो लेके आ जाऊँगा। और अभी बस के लिए उस पार जाना पड़ेगा, और 25 नंबर या फिर 36 नंबर के लिए वेट करना पड़ेगा। बस से उतर के अभी तो आ चुका हूँ, और अभी जा रहा हूँ पॉलीक्लिनिक की तरफ। ये मैंने कुछ शॉर्टकट लिया है, इस शॉर्टकट से जाऊँगा तो जल्दी जल्दी पहुँच जाऊँगा। थोड़ा सा कीचड़ हो रखा है क्योंकि थोड़ी देर पहले बारिश हुई थी। तो अभी चलता हूँ, जाके फिर मिलता हूँ। मैं आया था हॉस्टल, और मैं आया था डॉक्टर के पास, और डॉक्टर ने बोला तुम्हारा ड्राई कफ हो रहा है, तुमको आइसोलेशन में जाना पड़ेगा। तो मेरे को लेके जा रहे हैं अभी हॉस्टल नंबर 4 आइसोलेशन में। और मेरे को खुशी हो रही है या दुख हो रहा है मुझे नहीं पता, मुझे अच्छा लग रहा है मतलब। फ़िलहाल इस रूम में मेरे को आइसोलेशन में कर दिया है, बस खांसी की वजह से, और कुछ भी नहीं था, सिर्फ खांसी हो रही है इसलिए की वजह से आइसोलेशन में डाल दिया। कोई नहीं। ये देखो मेरा ये बेड है, ये मेरा तंबूच का है, इसमें मैं अपने सामान रख सकता हूँ। सामान में क्या है, मेरे पास बस जैकेट है, जैकेट रखने के लिए वो इतना बड़ा कवर्ड दे रखा है, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और पहले से इसके अंदर कुछ भी नहीं है, तो मैंने जस्ट अपना ईयरफोन रखा है। मगर मैं पूरी रात का गुजारूँगा कैसे, मेरे पास वो नहीं है, इंटरनेट नहीं है। चलो देख लूँगा, जैसे भी तैसे करके मैं वीडियो एडिट कर दूँगा, करके मिखाइल को बोलूँगा कि ले जा भाई, ले जाकर अपलोड कर दियो। तो अभी 5 बजने में भी 5 मिनट बाकी है, और मेरे को बुला लिया, बोले कि कुछ खाना खा लो। तो मेरे को खाना खाने बुला रहे। और यहाँ पे एक शीशा भी लगा हुआ है, तो मैं जाता हूँ खाना खा के आता हूँ, देखता हूँ क्या क्या मिलता है खाने में। लंबा सा कॉरिडोर है, और लंबा सा कॉरिडोर के जस्ट एंड पॉइंट पे वॉशरूम है। और खाना कहाँ मिलता है ये तो नहीं पता मेरे को, मगर यहाँ पे मेरे को प्लेट्स वगैरह दिख रहे हैं। ये रहे प्लेट्स, और खाने में शायद ये है, अभी के लिए मैक्रोनी है, फिश कटलेट है, और चाय है। वहाँ से मैं अपना खाना लेके आया हूँ रूम के अंदर, और रूम के अंदर मैं अपना खाना एंजॉय करूँगा। एक चीज़ अच्छा हुआ, यहाँ का वाईफाई मेरे को मिल गया, जो कि मेरे ही रूम से जाता है। और मेरे को पासवर्ड कैसे पता चला, जस्ट यहाँ पे लिखा हुआ था स्टड, हॉस्टल स्टूडेंट का स्टड लिखा था, और उसके बाद लिखा हुआ था कि आप वो उसमें पासवर्ड डालिए। तो पासवर्ड मैंने प्रेस किया 1 से लेके 8 तक, और करेक्ट हो गया। तो मेरे को अब फिक्र नहीं रहेगी अपलोड कैसे करूँगा, अपलोड तो हो जाएगी। तो ये एक ब्रेड मिला है, ये कोई सॉस है जो मैंने देखा, ये मैक्रोनी है, जस्ट बॉइल्ड मैक्रोनी, ये फिश कटलेट, और ये है चाय। सबसे बड़ी बात, ब्लैक टी मिली है, मगर ब्लैक टी का टेस्ट यहाँ का वाला बहुत बेकार होता है। मगर ये वाला ब्लैक टी पता नहीं कैसे बनाया, बहुत टेस्टी था, जबकि चीनी भी नहीं था इसमें। मतलब मुझे जैसे पसंद है टी विदाउट शुगर, बहुत अच्छी थी। मैं इसका टेस्ट बताता हूँ। ये ब्रेड है, और ये कोई सॉसेज है, सॉसेज नहीं। इसका टेस्ट आ रहा है टमाटर और सीताफल, पम्पकिन, दोनों को मिला रखा है। और ये ब्राउन ब्रेड है, नॉर्मल ब्रेड नहीं है। ये फिश है, और ये फिश का जो टेस्ट ये मैं बताता हूँ। सिर्फ फ्राई कर रखा है, ना नमक है ना कुछ है।
बस फिश का टेस्ट आ रहा है और ये नहीं पता चल रहा है। हम इंडियंस क्या करते हैं, इसमें नमक और हल्दी डाल देते हैं, इसमें ये नहीं है। बहुत टेस्टी है, फिश अच्छा है। अब बताता हूँ मैक्रोनी का। मैक्रोनी सिंपल बॉइल्ड है, बेसिक, बिल्कुल बेसिक। कार्ब्स है, सिर्फ कार्ब्स। सो फाइनली मैंने अपना डिनर बोल लो, लंच बोल लो, जो भी बोलो, 5 बजे कौन सा होता है नहीं पता, वो तो कर लिया है। अब इसको रख के आता हूँ और फिर बताता हूँ अपना एक्सपीरियंस। जहाँ से लिया था उसको वही रख के आते हैं। और ये ख्याल बहुत रख रही है मेरा, बार बार के पूछिए कैसा है ये ना है, तो मैं बोल दिया अच्छा है। आई थिंक यहाँ से उठाया तो यही रखना पड़ेगा, मैंने रख तो दिया है। अब इधर वॉशरूम इधर ही है, कहीं पे देखा था, हाँ ये रहा। सो अच्छा है सिस्टम। कुछ ऐसा है। मैं कल ही बोल रहा था कि लाइक वीडियो में कि यूनिवर्सिटी क्या कर रही है नहीं कर रही है, यूनिवर्सिटी कोई एक्शन नहीं ले रही है। और आज जब मैं पॉलीक्लिनिक आया, यहाँ पे मैं चेकअप करवाने आया था, मेरे को कोई सिम्टम नहीं है कोविड का। मैंने बस बोला मेरे के गले में बहुत तेज़ खांसी हो रही है और गले में दर्द है। उन्होंने कहा डॉक्टर ने कि लाइक आज बहुत लोगों ने टेस्ट करवाया, बहुत लोगों का पॉजिटिव आया, तो तुम कल 8 बजे तक रुको। 8 बजे तुम्हारा टेस्ट होगा और टेस्ट का रिजल्ट अगर नेगेटिव आया तो तुम घर चले जाना, अगर पॉजिटिव आया तो तुमको 14 दिन यहाँ पे आइसोलेशन में रहना पड़ेगा। अब मेन बात ये है कि कल 8 बजे टेस्ट होगा और दोपहर के 3 बजे रिपोर्ट मिलेगी मेरे को। और जब तक आप लोग व्लॉग देखो तब तक मैं रूम में भी आ सकता हूँ या फिर यहीं पे रह सकता हूँ, वो तो देखा जाएगा, बात की बात है। बस इतना ही मैं मानता हूँ कि मेरे को कोविड नहीं हुई है, बस खांसी था, खांसी दिखाने आया था, इन्होंने मेरे को एडमिट कर लिया। तो देखता हूँ आगे का प्रोसीजर क्या होता है। सो अभी 7 बज रहा है और मेरे रूममेट मिखाइल और अभिलाष आए थे, आके मेरे लिए सब पानी वगैरह दे के गए, पानी, और इसमें एक शायद कपड़ा भी है और फ़ोन का चार्जर वगैरह है, और कल क्लास भी है तो पैथमॉर्फ का किताब भी दे के गए, वो सब मैं अभी पढ़ लूँगा। बाकी तो यहाँ पे कोई भी ऐसे कुछ हो नहीं रहा, खांसी भी कम हो गई है फिर भी रख लिया, और कोई मेडिसिन नहीं दिया। सबसे बड़ी बात है आइसोलेशन में रखा है, कोई मेडिसिन के साथ रखो, मेडिसिन भी नहीं दिया। सो 8:45 अभी टाइम हो रहा है। नेहा और एक दोस्त आई थी, आके मेरे को अभी अभी शौरमा दे के गई है। सो मैं तो अपना शौरमा एंजॉय करता हूँ, मैं मस्त हूँ, कोई सिम्टम नहीं है, फिर कुछ भी मेरे को ऐसे रख दिया। कोई नहीं, ये भी एंजॉय करना चाहिए। मैं अपने आप से अकेला हूँ थोड़ा सा, मगर एंजॉय कर रहा हूँ मैं। सो अभी बज रहे 12 और मैं थोड़ा सा शौरमा को खा के बिल्कुल सब पैट एकदम सोया तक। जो टाइम पता था मेरे को टाइम भी याद नहीं है अब, और नींद आ गई। और फिर अभी उठाऊँ, हल्का खांसी हो रही थी, उठ के गर्म पानी बनाया, फिर गर्म पानी पिया और अभी फिर से सोने जा रहा हूँ। सो व्लॉग को अगर यहाँ तक देख लिया है तो यहाँ तक कैसे लगा ज़रूर बताना। मैं तो खुश हूँ, लाइक लोग यहाँ पे अगर टेंस्ड हो जाते हैं, अरे यार मेरे को लेके आए, मेरे को क्या हो गया ये वो, अरे लेके आए हैं, टेस्ट करवाएंगे, अच्छी बात है, पॉजिटिव आया तो रख लेंगे, नेगेटिव आया तो छोड़ देंगे। तो इसमें और भी कंफर्मेशन मिल जाएगा एटलीस्ट मेरे को कोरोना हुआ है या नहीं। पिछले 2.5 साल से सर्वाइव कर गया विदाउट कोरोना, और अभी लेके आए हैं बोल रहे कि कोरोना है तुमको। वो तो कल टेस्ट होगा, कल 8 बजे टेस्ट होगा और 3:30 बजे 4 बजे तक रिपोर्ट मिल जाएगी। अगर पॉजिटिव है तो फिर से रख लेंगे, नेगेटिव है बोलेंगे बेटा घर जाओ, तुम्हारा तो हो गया, हमने बस 1 दिन रखा था बस। तो ब्लॉग को यही ख़त्म करता हूँ। आशा करता हूँ आपको कुछ नया दिखाया हूँ। यहाँ पे पॉजिटिव होने पे कैसे आइसोलेशन में रखते हैं, कैसे खाना देते हैं, कहाँ रखते हैं, क्या करते हैं, तो देख सकते हो मैंने पूरा कुछ दिखाया। मिलता हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, मतलब कल पूरे दिन का दिखाऊंगा कि कैसे क्या हुआ नहीं हुआ। बाकी मिलता हूँ कल, अभी के लिए बाय बाय, और आशा करता हूँ आप लोग भी ठीक रहेंगे। बाय बाय, जय हिंद।